Good morning students, welcome back to the Gnanamanjari Modern School. Today we are moving on this standard 7 mathematics. Okay, in the last session we already seen the defines of the chapter number 2 fractions. Okay, and there is a kind of the defines, that is what is the fraction, like and unlike fractions, proper fractions, improper fractions, mixed fraction and fraction in its simplest form. Okay, all these defines we have already seen in the last session. Okay, now in today's session we are moving on the exercise 2A. okay, and we are starting with the some of the exercise. Okay, so let's start without wasting our time. So in exercise 2A, first question that is multiply in one of them, that is A, is given 2 by 6 into 54. Okay, 2 by 6 into 54. So in the this one, we know that if the fraction is given in the multiplication, so we need to take cancellation. Okay, so what we need to take? We need to take cancellation at here. So here, which number will be cancellated at here? 2 and 6, both of them are comes in the one table. Okay, one table. So 2 ones are 2, 3 is are. Now 3 is divisible by 54. Yes. So again 3 is divisible with the 54. So 3 ones are, and 3 ones are 3. 5 minus 3, that is 2. 3 ones are 24. So 18 3 are 54. So the answer is 18. The answer is 18. Clear? Second one we have to take to see. Seven upon 8 into 40. Okay, 7 upon 8 into 40. So now did 8 and 40 is that up comes in the both of them comes in the same table. Yes, 8 is divisible by 40. So 8 5 are 40 is divisible with the 8, that is 8 5 are 40. Okay, and remaining answer that up 7 into 5, that is 35. Okay, here the rule of the fraction, that is if any kind of the cancellation is required there, then you need to you have to cancel all that numbers, and rest of the answer you have to multiply with the numerator and denominator with the denominator. Okay, आपको यहाँ पे cancellation का rule है कि अगर कोई भी cancellation आपको यहाँ पे हो रही है तो सारी की सारी cancellation कर लेनी है. उसके बाद आपको अगर कोई भी numbers बचते हैं तो उसमें numerator numerator के साथ या denominator denominator के साथ multiply करके answer रख देना है. Okay, clear? तो यहाँ पे मैंने again 75 किया, multiply 35. Next हम ले रहे हैं, that is C, 3 by 4 and into 1 by 2. Okay, 3 by 4 into 1 by 2. So यहाँ पे कोई cancellation नहीं हो रही है मुझे ऊपर नीचे और आइए क्रॉस में. So numerator numerator के साथ multiply होगा, 3 ones are 3 and 4 twos are 8. तो आपका answer 3 by 8 ही आएगा. Okay, कोई cancellation नहीं है यहाँ पे. Next हम ले रहे हैं E, 27 by 40 and 20 by 21.
सो यहां पे आप अगेन देख सकते हो कि नंबर्स जो है वो डिविजिबल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। 20 जो है 40 के टेबल में आ सकता है, तो पहले तो 00 का कैंसिल आउट कर लो, ऊपर नीचे आप एक क्रॉस में जीरोस जो है कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो 2 1 2 2 4 ये हो गया। अभी 27 एंड 21 सेम टेबल में आ रहे हैं, यस आते हैं। कौन से टेबल में आएंगे? 3 के 3 9 जा 27 एंड 3 7 जा 21, ओके 3 9 जा 27 एंड 3 7 जा 21, ओके। सो अभी यहां पे कोई कैंसिलेशन हो रहा है नहीं, देन रिमेनिंग देयर आर यहां पे 9 और 1 बचा, तो 9 1 जा 9 एंड यहां पे 2 into 7 रिजल्ट ऑफ बच्चा में देन 2 7 जा 14, सो 9 upon 14 दैट इज योर आंसर, क्लियर। नेक्स्ट हम ले रहे हैं F, सिक्सटीन बाय 35 इंटू 21 बाय 48। सो यहाँ पे कौन सा कैंसिलेशन होगा? यहाँ पे आपको होगा 16 एंड 48 बोथ ऑफ देम आर कम्स इन द सेम टेबल, ओके। सो 16 वन्स आर 16 एंड 16 थ्रीज आर 48, राइट। एंड 21 एंड 35 सेम टेबल में आते हैं, तो अगेन हम कैंसिलेशन करेंगे, 7 थ्रीज आर 21 एंड 7 फाइव आर 35, सो रिमेनिंग देयर आर 3 वन्स आर 3 अपॉन 5 2 3 दैट इज 15। तो अभी अगेन कैंसिलेशन हो रहा है, यस 3 वन्स आर 3 फाइव आर, फाइनल आंसर इज 1/5, क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हम डायरेक्टली अभी एच ले रहे हैं, ठीक है। देन एच 1 81/100 and into the 25/36, okay। So यहाँ पे मैंने particular selected questions किए हैं, 6 selected questions किए हैं, तो बाकी के जो questions हैं आपको खुद करने हैं, अगर कोई query या doubt हो तो please बताना है, ठीक है। तो हम आगे अभी यहाँ पे करें, तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि अगेन cancellation हो रहा है हमारा, yes हो रहा है। 25 and 100 जो है same table में आएंगे, तो 25 1 25 4 100 होगा। 81 एंड 36 सेम टेबल में होगा, यस कौन से टेबल में होगा? 3 के टेबल में। 27 3 81, 12 3 36, अभी 27 एंड 12 अगेन 3 के टेबल में आएगा, यस 3 9 27 3 4 12। तो अभी कोई कैंसिलेशन नहीं हो रहा है, तो न्यूमरेटर एंड न्यूमरेटर के साथ 9 upon 4 4 16, this is your answer, right, this is your answer। अभी कोई cancellation नहीं हो रहा, तो वहाँ पे अभी ये final answer आपका रहेगा, clear, note down this one। अभी हम जाते हैं question number 2 में भी multiply ही करना है आपको, क्वेश्चन नंबर 2 भी मल्टीप्लाई है आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लेंगे क्वेश्चन नंबर 2।
फर्स्ट वन देखें तो उसमें है 5 × 4 × 3/10 मिक्स फ्रैक्शन दिया गया है 5 × 4 × 3/10 तो 5 × 4 × 3/10 है हमारे पास। तो पहले तो मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैं मिक्स फ्रैक्शन होगा तो मैं कैंसिलेशन नहीं कर सकता ना ही कोई मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है। तो मेरा क्या एम है यहाँ पे कि फर्स्ट ऑफ ऑल मिक्स फ्रैक्शन को कन्वर्ट करो इम्प्रॉपर में। तो कन्वर्ट करें तो यहाँ पे 5 × 4 जो है 10 के साथ क्या होगा मल्टीप्लाई, ओके 4 जो होगा 10 के साथ मल्टीप्लाई होगा एंड जो आंसर आएगा उसमें आपको क्या करना है 3 को ऐड करना है। क्या करना है उसको में आपको 3 को ऐड करना है, ठीक है। तो 4 × 10 दैट इज 40, 40 में 3 ऐड करो तो कितना आएगा 13, सॉरी 4 × 10 40, 40 में 3 ऐड करो तो क्या आएगा 43 अपॉन डिनोमिनेटर में क्या है मेरा 10 है ही ऑलरेडी तो हम क्या लिखेंगे अपॉन 10। क्लियर इतना इतना सभी को क्लियर हुआ, ओके। सो नाउ वी कैंसिलेशन करें 5 के टेबल में 10 आता है यस आता है 5 × 1 = 5, 2 = देन अभी कोई कैंसिलेशन नहीं हो रहा तो फाइनल आंसर इज 43/2। क्लियर फाइनल आंसर इज 43/2। नेक्स्ट हम ले रहे हैं फॉर फोर इंटीजर 1/3 तो अगेन सेम मेथड करेंगे 4 तो ऐसे ही रखेंगे 7 को 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और 1 जो है उसमें ऐड करेंगे तो 7 × 3 दैट इज 21, 21 + 1 = 22 अपॉन 3 जो है इजीली सी रहेगा। अभी कोई कैंसिलेशन यहाँ पे हो रहा है नहीं, अभी मुझे कैंसिलेशन जो है कहाँ पे होगा ऑलवेज क्रॉस में होगा, कहाँ पे क्रॉस में होगा या फिर ऊपर नीचे कैंसिलेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो ऊपर नीचे तो कुछ हो नहीं ना, क्रॉस में भी नहीं हो रहा तो हम क्या करेंगे न्यूमरेटर न्यूमरेटर के साथ डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। पास पास में जो है 4 और 22 आप बोलोगे कि सर 4 और 22 जो है 4 और 22 जो है सेम टेबल में आ रहा है तो उसको कैंसिलेशन नहीं होगा, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पास पास में जो है सामने कैंसिलेशन नहीं होगा, ठीक है, वो रूल नहीं है, कैंसिलेशन नहीं होता इसमें। यहाँ पे क्या आएगा 22 × 4 = 88/3, ओके फाइनल आंसर इज 88/3। और एक क्वेश्चन लेते हैं हम यहाँ अभी हम लेंगे डायरेक्टली D1 1/3 × 6 × 3/10 राइट 1/3 × 6 × 3/10 सो अगेन 1/3 एचडी सी आएगा इसको मिक्स में से इम्प्रोपर में कन्वर्ट करो तो इसको मल्टीप्लाई बाय और ये जो है ऐड करेंगे तो 6 × 10 = 60, 60 + 3 = 63/10। कोई कैंसिलेशन हो रहा है यस 3 और 63 दोनों से एक ही टेबल में कैंसिलेशन होगा आपको ये दोनों जो है सेम टेबल में कैंसिलेशन होते हैं तो 3 जो है 61 के साथ 3 × 1 = 3 and 3 × 2 = 6 3 × 1 = 3 सो आंसर आपको आएगा 21 upon 10 × 10 ओके 21 upon 10 क्लियर। और एक क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट लेते हैं हम जी, ओके जी करके देखते हैं तो जी में क्या है 4 × 1/3 × 3 × 1/2 तो यहाँ पे दोनों नंबर्स को मिक्स में है तो दोनों नंबर्स को मुझे इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना है फर्स्ट, ओके दोनों नंबर्स को क्या करना है मुझे फर्स्ट इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना होगा।
तो 4 3 के साथ मल्टीप्लाई करो और 1 ऐड करो, इसमें भी 3 2 के साथ मल्टीप्लाई करो और 1 ऐड करो, तो 4 3 = 12, 12 plus 1 13 upon 3 तो है ही, 3 2 = 6 plus 1 7 और 2 तो है ही upon में, ठीक है। तो यहां पे कोई कैंसिलेशन हो रहा है यहां पे क्रॉस पे? नहीं, ऊपर नीचे नहीं। तो जो न्यूमरेटर में है न्यूमरेटर के साथ डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करके रख दो, ठीक है। तो 13 7 जा 91 अपॉन 3 2 जा 6, दिस इज योर आंसर। ओके क्लियर, नेक्स्ट सम लेते हैं। नेक्स्ट सम है H, 5 इंटू 1 बाय 2 इंटू 6 इंटू 1 बाय 2, ओके। तो इसमें भी क्या होगा, सेम ही होगा, पहले तो इंटरवल में कन्वर्ट करें इंटू और प्लस करके इसको इसके साथ इंटू करके और आगे बाद में प्लस करें, 5 इंटू 10, 10 plus 1, 11 upon 2 into 6 to the 12, 12 plus 1, 13 upon 2। तो अभी आपके पास क्या है, कोई cancellation है इसमें? नहीं, again तो numerator numerator के साथ denominator denominator के साथ multiply करो, 11 13 जा 110 plus 33 143 upon 2 to the 4, this is your answer। And now finally I, 8 integer 1 by 3 into 9 integer 1 by 4 यहां पे मल्टीप्लाई करें और प्लस 1 करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे और प्लस 1 करेंगे, तो 8 3 = 24, 24 plus 1 25 upon 3 into 9 4 = 36 plus 1 37 upon 4। कोई कैंसिलेशन है अभी इसमें? अगेन दोनों में क्रॉस में नहीं, ऊपर नीचे नहीं, मल्टीप्लाई करके रखो, 25 को 37 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 925 upon 4 is a 12, this is my final answer। Understood, note down this one। Now we are taking the question number 3, that is, in a class of 50 students, 1/5 of the total play football, 3/5 of the play cricket and remaining play basketball, find the number of students who play basketball, football and cricket, तीनों चीज़ आपको find करनी है, ठीक है। तो in a class 50 students, so total number of students, total number of students is equal to 50, 1/5 of total play football, 3/5 of total play cricket, 3/5 यानी कि बाकी के जो बचते होंगे जो फुटबॉल और क्रिकेट ना खेलते हों और उसके अलावा जो बाकी के जो बचते हैं वो सभी बास्केटबॉल खेलते हैं, ठीक है। Find the number of students
students who play basketball, football and cricket. तीनों चीजें find करनी है. Number of these students find करने हैं. यहाँ पे fraction दिया गया particular और आपको उसका number of find करना है. ठीक है? तो number of कैसे find करेंगे? कि भाई first of all आपको total students दिए गए. क्या दिया गया आपको? Total students दिए गए. ठीक है? तो total students के हिसाब से हम करेंगे always सब कुछ. कि भाई आपको दिए गए number of students, number of students play football. Football कितने students खेलेंगे? कि भाई 1/5 of total, total यानी कि 50. 1/5 of का मतलब क्या होगा? Always multiplication. तो multiply 50. तो 5 के टेबल में कैंसिल होगा? होगा. 5 1 5 10 10. तो आंसर आएगा 10 1 10. क्लियर? 10 1 10. तो कितने स्टूडेंट्स फुटबॉल खेल रहे हैं? 10 स्टूडेंट्स. क्लियर? इतना हो गया. अभी आप जाने आगे सेकंड है 3/5 ऑफ द टोटल प्ले क्रिकेट. तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स playing cricket, number of students playing cricket is equal to 3/5 of total, right? So therefore 3/5 of energy multiply टोटल 50. तो अगेन 5 50 कैंसलेशन होगा. ओके तो 5 1 5 10 10 क्या आया? 3 2 10 30. तो कितने स्टूडेंट्स क्रिकेट खेल रहे हैं? 30 स्टूडेंट्स क्रिकेट खेल रहे हैं. एंड रिमेनिंग आप प्ले बास्केटबॉल. तो रिमेनिंग कितने बचे पहले तो वो फाइंड करें. रिमेनिंग students is equal to total minus total students minus number of students who plays football. Okay, number of students who plays football. Number of students who play football minus क्या करना है? Number of students who play cricket. Number of students who play क्रिकेट. क्लियर? सो अभी आप सब्ट्रैक्ट करेंगे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं मुझे? टोटल इज 50 माइनस नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु प्ले फुटबॉल. कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स प्ले कर रहे हैं फुटबॉल? 10 माइनस नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु प्ले क्रिकेट. कितने स्टूडेंट्स क्रिकेट प्ले कर रहे हैं? देयर इज 30. तो 50 माइनस 10 माइनस 30 तो क्या आएगा आपका आंसर? 50 माइनस 10 40. 40 माइनस 30 20. ओके 10 और 50 माइनस 10 देयर इज 40. 40 माइनस 30 देयर इज 10. तो नंबर ऑफ कितने स्टूडेंट्स जो है बास्केटबॉल खेल रहे हैं? रिमेनिंग स्टूडेंट्स प्लेस बास्केटबॉल एंड रिमेनिंग स्टूडेंट्स दैट आर प्लेस बास्केटबॉल. सो रिमेनिंग स्टूडेंट्स देयर इज 10. ओके सो 10 स्टूडेंट्स प्ले बास्केटबॉल. क्लियर? इज इट क्लियर? नोट डाउन दिस वन.
Now we have only question number 4. Question number 4, that is find. First one. That is 1/3 of 27. Okay, 1/3 of 27. ठीक है? Find A दिया गया है 1/3 of, ठीक है, तो उसमें तीन नंबर्स हैं और उस तीन में से हम 1, 2, 3 यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है, तो first है 1/3 of 27, so of यानी कि multiplication 1/3 into 27, 3 9s are 27, then answer is 9. Second one 1/3 of 39, so therefore 1/3 of any multiply 39, 3 13s are, so answer is 13. And third one, there is 1/3 of 18, so therefore 1/3 into 18, 3 6s are 18, and answer is 6. Clear? अभी लेते हैं दूसरा वाला B1. ओके, B1 में 4/5 है. ओके, B1 में क्या है, 4/5 है, तो B1 में फर्स्ट 4/5 ऑफ 50, सो देयरफॉर 4 × 0.5 ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई 50, ठीक है, तो 5 जो 50 के टेबल में डिविजिबल होगा, यस, 5 1s are 5 10s are, आंसर आएगा 4 10s are 40. क्लियर? सेकंड वन है 4/5 ऑफ 100, सो देयरफॉर 4 upon 5 ऑफ यानी मल्टीप्लाई 100. ओके, 5 के टेबल में 5 20s are 100, तो 4 जो है 20 के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो 4 20s are 80. Final answer is 80. Okay. Now third one. 4/5 of 255. So therefore 4/5 of any multiply 255. 5 के टेबल में 255 divisible होगा? Yes होगा. कहाँ पे होगा? 5 1s are 5, 5 5s are 25, 5 1s are 5, 51s are. ओके, तो 51 जो है अगेन 4 के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो क्या होगा, 4 1s are 4 5 4s are 20 204. दिस इज योर फाइनल आंसर. ओके, नोट डाउन दिस वन. नाउ वी आर टेकिंग लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, दैट इज राज रीड्स 1/4 ऑफ बुक इन 1 आवर. ओके, राज रीड्स 1/4 of book in 1 hour. What is the fraction of this book will read in 3 integer 1/5 hours? What is the fraction of book reading 3 integer 1/5 hours? Okay, तो 3 integer 1/5 hours है, तो उसको पहले improper में convert करेंगे, साथ में यहाँ पे इतने लिख देता हूँ, चलो साथ में कर लेते हैं, तो क्या आएगा, 1/4 of book in 1 hour.
and then how much fraction will be in the 3 into 1 by 5 hours. तो क्या करेंगे यहाँ पे? तो fraction of book one fourth of fraction of book that is equal to the 1 hour. Okay, in 3 integer 1 by 5 will be 3 into 5, 3 5 are 15, 15 plus 1, 16. Okay, 16 by 5 hours is equal to, यहाँ पे क्या होगा? क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो 1 upon 4 into 16 upon 5 मल्टीप्लाई होगा, ठीक है? Clear? So 4 के टेबल में 16, 4 1 जा, 4 4 जा, the remaining there is 4 by 5, 4 1 जा 4, 5 1 जा 5. 4/5 of book कितना फ्रैक्शन आएगा 4/5 4/5 of book read in 3 integer 1 by 5 hour clear understood note down this one So dear students, here we have completed the exercise 2A, okay? So now you are in the homework, take that is 2A exercise full, 2A exercise full in homework, okay? Homework mein aapko 2A exercise puri karni hai, again, theek hai? So I hope all of you are enjoying this class very much. Till then, goodbye and stay blessed.